सर्दी, खांसी और गले में दर्द से परेशान हैं? हल्की सर्दी और बुखार में लोग अक्सर पैरासिटामोल का उपयोग करते हैं। नाक बहने और छींक आने पर सेटेरिजिन जैसी दवा डॉक्टर की सलाह से ली जाती है। सूखी खांसी में गर्म पानी, भाप और शहद भी आराम दे सकते हैं। लेकिन याद रखें, बिना डॉक्टर की सलाह के ज़्यादा दवा लेना नुकसान कर सकता है। अगर सांस लेने में दिक्कत, तेज़ बुखार या लगातार खांसी हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।